बहुत हो गई बेइज्जती। अब मैं इन 6 हलकों को पानी गिराकर दुनिया का सबसे बड़ा एवेंजर बन जाऊंगा। इसको गिरता हूं, ये ले, ये तो चला गया। अब नीले वाले को गिराता हूं, ये ले, एक लात, ये भी चला गया। अब लाला वाले की बारी, ये भी चला गया। अब हरे वाले की बारी, ये भी गिर गया। अब नीले वाले की बारी। अगर मैं इसको गिरा दूं तो आप लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड कर दो। इसको भाग के मारता हूं, ये ले, अरे मैं भी गिर गया।